गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, स्टैंडर्ड थर्ड में सब्जेक्ट इंग्लिश से इंग्लिश का टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 69 निकालो, ये नया लेसन मिलेगा, लिटिल टाइगर एंड बिग टाइगर। देयर वॉज ए मदर टाइगर एंड हर स्मॉल टाइगर कब। दे लिव्ड नियर ए रिवर इन ए सेडी जंगल। वेन द स्काई वॉज डार्क द मदर टाइगर हंटेड फॉर डियर एंड पिग। द टाइगर कब स्टेड क्लोज बाई हिज मदर साइड। एक जंगल पे एक टाइगर रहता था और उसका बच्चे भी रहते थे, और उसी पे मदर टाइगर रात को शिकार करने जाता था। ये छोटा टाइगर उसकी मम्मी के बाजू में रहती थी, लेकिन वो शिकार नहीं करती थी। व्हेन द लांगूर मंकी सॉ हर ही कॉल्ड ए लाउड हॉर्स कॉल वॉच आउट ये टाइगर इज कमिंग। ये बड़ा टाइगर आ रहा है। द सैम्बर डियर बिलोव्ड द कैकर डियर बार्क्ड एंड समटाइम द गेम गॉट अवे। सी हंटेड देन फॉर जंगल फाउल फॉर पेशेंट एंड फॉर फ्रॉग और वेंट टू द रिवर फॉर फिश बट सी डिड नॉट हंट एवरी नाइट। इफ द मून वॉज ब्राइट द मदर टाइगर ले डाउन एंड वेटेड फॉर द डाउन। सी ट्विच्ड द टिप ऑफ हर टेल एंड द टाइगर कब पाउंस्ड ऑन हर टेल अगेन एंड अगेन। देखो इधर पिक्चर दिया है, देखो वो बच्चे ने उसकी मम्मी का पूछ पकड़ के खेलते रहती थी। कैसे उसकी मम्मी आराम करेगी, सोए रहेगी, वो समय पे भी वो उसकी मम्मी का पूछ पकड़ के खेलते रहती थी। अभी नेक्स्ट पेज में देखो। इफ ही वेंट टू फेयर अवे द मदर टाइगर कॉल्ड हिम विथ ए लो क्वाइट ग्रंट। द टाइगर कब came back but he did not like to stay near his mother in the jungle at night. वो कहीं बच्चा दूर चली जाती थी, उसकी मम्मी उसको लो धीमे से उसको बुला लेती थी वापस आ जाने के लिए, लेकिन वो छोटा को उसकी मम्मी के साथ रात को रहना पसंद नहीं था। क्यों? उसकी मम्मी शिकार करने जाती थी, इसीलिए उसको पसंद नहीं था। वन नाइट द मदर टाइगर वॉज टायर्ड एंड क्लोज्ड हर आईज। एक रात को उसकी मम्मी थक गई थी, इसलिए वो थोड़ा सो गई थी। द टाइगर कब सॉ ए टाइनी फ्रॉग। वो एक छोटा मेंढक को देखा होपिंग अलोंग द ग्राउंड। द टाइगर कब पाउंस्ड बट द फ्रॉग होप्ड अवे। वो टाइगर का बच्चा देख रहा है वो फ्रॉग को, वो खुद के जा रहा है। ये उसको पकड़ने के लिए कोशिश किया, लेकिन वो खुद के दूर चला गया। ही चेज द फ्रॉग एंड कैच इट एंड ट्राइन टू सो हिज मदर। वो क्या उसके पीछा करके गया, उसको पकड़ लिया, पकड़ के उसकी मम्मी को वो दिखा रहा है। Instead he saw a tiger bigger than his mother near him in the jungle. एक दिन वो क्या देख रहा है, उसकी मम्मी से बड़ा टाइगर एक उसकी मम्मी के पास, मतलब वो लोग के बाजू में नजीक में आ रहा है, वो देख रहा है। द टाइगर ग्रीन आईज ग्लिस्टेंड एज ही वॉच्ड द टाइगर कब। द टाइगर कब वॉज फ्राइटेनड। कैसे वो बड़ा टाइगर आया था, उसका हरा हरा आंखें देख के ये छोटा टाइगर का बच्चा ने डर गया। He could not hide or run. He let the frog hop away. The tiger crept up closer to the little tiger cub. वो कैसे देखो, वो छोटा वो बड़ा टाइगर को देखा तो ये डर गया, अभी वो मेंढक को भी छोड़ दिया, मेंढक भी इसका हाथ से निकल के चला गया। वो बड़ा टाइगर उसका नजीक में एकदम नजीक में आ रहा है। बट ये रोर फिल्ड द जंगल द रोर ऑफ द मदर टाइगर। वो इसको नजीक में आ रहा था इसको पकड़ने में, उतने में एक बड़ा आवाज आया, किसका टाइगर का आवाज आया। वो आवाज किसका आवाज था, वो टाइगर का बच्चा है ना उसकी मम्मी का आवाज था। टाइगर सी फेस द अदर टाइगर एंड ही वेंट अवे। द मदर टाइगर लाइक टू रोर ए लाउड बिग टाइगर रोयर टू टेल ऑल द अदर एनिमल्स इन द जंगल दैट सी वॉज देयर। ऑल द अदर एनिमल्स इन द जंगल केप्ट फेयर फेयर अवे। उसकी मम्मी, वो बच्चा का मम्मी है, वो बहुत तेज में आवाज किए, उसका आवाज सुन के सब जानवर लोग वो उसे ये छोटा टाइगर से दूर रहा। वो क्यों आवाज कर रहे हैं, मैं यहाँ हूँ, कभी भी मैं आके तुम लोग को पकड़ सकता हूँ, ऐसा मीनिंग है। अभी ये नेक्स्ट पेज है देखो। द टाइगर कब आल्सो लाइक टू रोयर। ये लाउड टाइगर कब रोर
टू टेल ऑल द अदर एनिमल्स इन द जंगल दैट ही वॉज देयर। उसकी मम्मी के जैसे ये बच्चा भी आवाज करने के लिए कोशिश कर रहा है लेकिन नहीं हो रहा है, क्यों, ये बहुत छोटा है। बट ऑल द अदर एनिमल्स इन द जंगल वेर नॉट अफ्राइड एट ऑल एंड नन ऑफ देम रैन अवे। इसका आवाज सुन के कोई जानवर डरा नहीं था और वहां से भाग के भी नहीं गया। But there came a year when the small tiger cub was a full grown tiger। एक साल के बाद में वो बच्चा अभी बड़ा होके बड़ा टाइगर बन गया। He walked for miles alone hunting for game at night। वो दिन में बहुत दूर तक वो चल के जाता है और शिकार भी करता है रात को। When he roared to tell all the other animals in the jungle that he was there, all the other animals in the jungle kept far away। कैसे वो बहुत तेज में आवाज भी करता है, वो कैसे आवाज करके बोलता है मैं यहाँ हूँ, तुम लोग मेरे से दूर रहो ऐसा। And the great big tiger that had been a small tiger cub, hearing his own loud roar, smiled to himself, a great big tiger smile। वो उसको आवाज सुन के उसको ही मतलब एक स्माइल आने लगा, मैं अभी इतना बड़ा हो गया, मैं भी इतना तेज में आवाज कर सकता हूँ।